हे गाइस, वेलकम टू आवर चैनल मेडिकल जानकारी। दोस्तों आज के वीडियो में आपसे रिव्यू करने वाला हूँ फेब्रेक प्लस टैबलेट के बारे में। तो दोस्तों जानेंगे इसके यूज़, साइड इफ़ेक्ट और क्या है इसको सावधानियों के बारे में। तो कम्प्लीटली जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेडिकल जानकारी को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि मैं आपको जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपसे कोई वीडियो मिस ना हो पाए। तो दोस्तों ये है फेब्रेक प्लस टैबलेट, जो है इस तरह की पैकिंग में आती है, लगभग ब्लू कलर और वाइट में पैकिंग में आती है। और इसकी जो टैबलेट होती है वो गोल्ड सर्कल वाली टैबलेट होती है। और एमआरपी की बात करते हैं तो लगभग 40 रुपये के करीब आ जाती है आपको। और ये इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है कंपनी, वो है इंडिगो कंपनी। और ये एक एथिकल मेडिसिन है और काफ़ी इसका बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलता है कोल्ड के लिए। तो बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो दोस्तों इसमें कंटेंट आता है पैरासीटामोल 500 mg है, और फेनिलफ्रिमाइन है आपका 10 mg, और क्लोरोफिरमाइन है आपका 2 mg। तो बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आप यूज़ करते हैं तो डॉक्टर की सहायता से यूज़ करिएगा, अनदर आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। तो दोस्तों उपयोग, एलर्जी हो गई आपकी, जैसे मतलब सर्दी जुकाम हो रखा है, नाक बहना हो गया, खुजली हो रही है, कफ हो रखा, फ्लू चल रहा है आपको, फीवर वगैरह, जैसे नाक वगैरह में सूजन आ रही है, नाक बह रही है, नाक से छींक आ रही है, तो उसमें काफ़ी अच्छा स्प्रेड है। धूल से एलर्जी वगैरह रहती है किसी, उसके लिए हो सकता है। सिर दर्द हो रहा है, बंद नाक हो रहा है, माइग्रेन की समस्या है, हल्की फुल्की खांसी हो रही है, गले में दर्द हो रहा है, नाक से पानी आ रहा है, आँखों से पानी आ रहा है, और आँख जैसे आ जाती है, बोलते हैं आँख आती है, वाइट वाइट से हो जाती है आँखें, धुंधली दृष्टि हो जाती है। और जैसे आप लेडीज़ वगैरह के पीरियड्स वगैरह में पेन में दर्द होता है पेट में, उसके लिए यूज़ हो सकता है। बदन में दर्द हो रहा हो तो उसमें भी आराम से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट है और बहुत ही ज़्यादा मार्केट में बिकने वाली टैबलेट है और बेस्ट रिजल्ट इसका है। तो दोस्तों एक मेरे व्यूअर ने पूछा था तो बेस्ट कोल्ड के लिए सजेशन, तो दोस्तों में एक टैबलेट ये भी है मैंने इसके, और एक दूसरी भी कोल्ड की बता रखी है चेस्ट एंड कोल्ड के बारे में, तो आप वो भी वीडियो देख सकते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो साइड इफ़ेक्ट इसमें होता है, नींद आ सकती है, पेट वगैरह में दर्द हो सकता है, बॉडी पे चकत्ते वगैरह आ सकते हैं, और ब्लड प्रेशर अप डाउन हो सकता है, मितली वगैरह आ सकती है। और दोस्तों आपको साइड इफ़ेक्ट तभी होते हैं अगर आप इसकी ओवरडोज वगैरह ले लेते हैं या फिर आपने सही तरीके से इसकी डोज नहीं ली है। तो इसलिए कहते हैं कि डॉक्टर की सहायता से ही इसका यूज़ करिएगा, अनदर इसका यूज़ मत करिएगा। तो डोज़ की बात करते हैं तो डोज़ इसको आप 1 या 2 सुबह शाम ले सकते हैं। वो आपकी डिजीज़ पर डिपेंड करता है, कितना आपको कोल्ड है, कितना आपकी फीवर वगैरह है, जो हाई फीवर है, कितना आपको वायरल फीवर होता है, तो उसमें भी यूज़ आराम से कर सकते हैं। तो उससे आपसे इसकी डोज़ होती है। सावधानियों की बात करते हैं तो दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई भी कंटेंट में से अगर एलर्जी है तो इसका यूज़ मत करिएगा, आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों श्वास वगैरह में तकलीफ़ होती है, जैसे दमा की बीमारी है, या फिर आंखों में मोतियाबिंद वगैरह है, काला मोतियाबिंद है, पेशाब वगैरह में जलन होती है, अगर कोई दिक्कत आती है तो इसमें यूज़ आपको नहीं लेना चाहिए। और इसके साथ अल्कोहल वगैरह नहीं लेना चाहिए। अगर कोई अल्कोहलिक है तो इसको यूज़ नहीं करनी चाहिए, आपको रिएक्शन मिल सकते हैं। और कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो उसको यूज़ ये नहीं करना चाहिए। अगर बच्चे वगैरह को दूध देते हैं तो डॉक्टर की सहायता से ही यूज़ करिएगा। हार्ट वगैरह की बीमारी है, गुर्दे की बीमारी है, लिवर वगैरह इन्फेक्टिव रहता है तो उसमें यूज़ नहीं करना चाहिए। तो काफ़ी अच्छी टैबलेट है वैसे तो, बहुत ही बढ़िया इसका कोल्ड वगैरह के लिए रिजल्ट रहता है, जैसे छींक आती है, फीवर वगैरह हो गया, हल्की खांसी हो गई, गले में दर्द वगैरह हो रहा है, तो काफ़ी अच्छी रिजल्ट है इसका। तो मैंने आपको सारी यूज़ साइड इफेक्ट बता दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स है या फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी पर्सनल क्वेरी करनी है तो मुझे फेसबुक पेज पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और ट्विटर पे भी मैसेज मुझे कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हुए नए वीडियो के साथ, ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।